वो देख कितनी नीचे भाई जो क्या बात है। माय गुडनेस यार दिख कैसे अच्छा रफेल है भाई। ओए क्या पहला राफेल उतर गया। हेलो हाँ आ गया, दूसरा आ गया, फिर दूसरा आ गया, ये दूसरा आ गया जी। ऑटो रिफिलिंग है ना इसमें। ये क्या बात है भाई जी, क्या बात है। सैल्यूट सैल्यूट, प्राउड मूवमेंट फॉर अस। तीसरा भी आएगा। सारे उतर रहे हैं, उतर रहे हैं, एक्चुअली उतर रहे हैं। जी का रूट ही यही है भाई। और ये देखो जी, आप सारे देख रहे हो कि यहाँ पे खुशी का माहौल बना हुआ है। ये दो हो गए, दो राफेल लैंड कर चुके हैं। आवाज दे क्या बंद है। आ गया आ गया आ गया। ये एक और आ गया है, ये क्या कर रखता है। हाँ ये ट्विन सीटर तीन था, उतर दो गए, दो हाँ। सीटर है और 3 सिंगल सीटर है। तीन हो गए। आ गया जी, आ गया, एक और आ गया। ये देखो जी, ये देखो जी, क्या बात है। प्राउड मूवमेंट हम लाइव देख रहे हैं, हम लाइव देख रहे हैं। एक और है। कितने हो गए? 4 हो गए, 4 हो गए। हाँ आवाज आ रही है, आवाज आ रही है। ये आ गया सामने से, वो देखो जी, वो देखो जी। ये नीचे है प्रिंस। क्या बात है भाई, ये बहुत नीचे आ रहा। हाँ बहुत नीचे है।